एक बार की बात है, कबूतरों का एक झुंड दाना चुगने के लिए खेत में उतरा। सभी कबूतर लालच में एक ही जगह पर टूट पड़े और शिकारी के बिछाए जाल में फंस गए। घबराकर वे इधर-उधर फड़फड़ाने लगे, लेकिन एक बुद्धिमान कबूतर ने कहा, अगर हम सब मिलकर एक साथ उड़े, तो जाल को लेकर ही उड़ सकते हैं। सभी ने एक साथ जोर लगाया और जाल को उठाकर उड़ गए। इस तरह एकता और समझदारी से उन्होंने अपनी